बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों 1985 का मॉडल है, पूरी बाइक हमने तैयार की है। इसका मुकम्मल रिव्यू जो है मेरे चैनल पे मौजूद है, जाके आप विजिट कर सकते हैं। अभी इसका साउंड टेस्ट करेंगे कि साउंड कैसा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों बहुत प्यारा साउंड है, इंजन का साउंड भी माशाल्लाह से बहुत प्यारा है। अब इसी के सिलेंडर का साउंड भी चेक करें। जी तो दोस्तों मुकम्मल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे वीडियो मौजूद है, आप जाके वीडियो वॉच कर सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।